चलो देखते हैं कि कौन सा जानवर बिना खाए सबसे ज्यादा दिनों तक जिंदा रह सकता है। फैक्ट नंबर 1, पेंगुइन बिना खाए लगभग 115 दिन तक जिंदा रह सकता है और वहीं टेरेंटुला बिना खाए लगभग 1 साल तक। फैक्ट नंबर 2, कुत्ता बिना खाए लगभग 20 दिनों तक जिंदा रह सकता है और वहीं बिल्ली बिना खाए लगभग 14 दिन तक। फैक्ट नंबर 3, कैमल बिना खाए लगभग 40 दिन तक जिंदा रह सकता है और वहीं ब्राउन बियर बिना खाए लगभग 6 महीने तक। फैक्ट नंबर 4, स्कॉर्पियन बिना खाए लगभग 1 साल तक जिंदा रह सकता है और वहीं स्नेक बिना खाए लगभग 6 महीने तक। फैक्ट नंबर 5, क्रोकोडाइल बिना खाए लगभग 1 से 3 साल तक जिंदा रह सकता है और वहीं केव सैलेमेंडर बिना खाए लगभग 10 साल तक जिंदा रह सकता है। और अब तुम बताओ, तुम बिना खाए कितने दिनों तक जिंदा रह सकते हो।